एक ऊंचे पहाड़ पर एक बाज रहता था। वह बहुत तेज और ताकतवर था। वह हमेशा कहता, मुझसे ऊपर कोई नहीं उड़ सकता। सारे पक्षी उसकी बातों से परेशान थे। एक दिन उसने नीचे देखा, एक चिड़िया अपने बच्चों के लिए दाने इकट्ठे कर रही थी। बाज बोला, इतनी मेहनत क्यों करती हो? चिड़िया बोली, मेहनत से कमाया हुआ ही सच्चा सुख देता है। कुछ दिन बाद एक बड़ा तूफान आया। बाज ऊंचाई पर उड़ रहा था। हवा ने उसे गिरा दिया। वह किसी पेड़ पर फंस गया और डर गया। लेकिन छोटी चिड़िया अपने घोंसले में सुरक्षित थी। तूफान थमने के बाद बाज बोला, अब समझ आया, सिर्फ ताकत नहीं, समझदारी और मेहनत भी जरूरी है। चिड़िया मुस्कुराई